गाड़ी बहुत नॉकिंग कर रही है। जब भी गाड़ी नॉकिंग कर रही हो सबसे पहले स्पार्क प्लग चेक किया करें। इसके हमने स्पार्क प्लग चेक किए हैं, स्पार्क प्लग की शॉर्ट है, ये इसके ओरिजिनल नहीं है, ये कापी हैं। मशीन पे इसकी जो वोल्टेज है वो ड्रॉप हो रही है, लिहाजा ये स्पार्क प्लग गलत है। इन्होंने ओरिजिनल करके चेंज करवाए हैं और ये बिल्कुल काम नहीं कर रहे, ये ख़राब हैं, ये हम चेंज करेंगे। हमेशा ओरिजिनल पार्ट यूज़ किया करें। ये बंद हैं, ये होते हैं कापी हैं, ओरिजिनल नहीं होते हैं। और अब आप देखिए मशीन के ऊपर मैं वोल्टेज बढ़ा रहा हूँ और बिल्कुल बेहतरीन जा रही वोल्टेज, क्योंकि ये जो स्पार्क प्लग है ये ओरिजिनल है, इसके अपने प्रोडक्ट गारंटी के। अब गाड़ी की नॉकिंग भी ख़त्म हो गई है और गाड़ी की फिर भी अच्छी हो गई है। गाड़ी आई थी हमारे पास मीरपुर से।